एक बार एक कछुआ का बच्चा रोड पर आ गया था। तभी उधर से एक ट्रक आ जाता है और कछुआ घायल हो जाता है। तभी उधर से एक रैबिट आता है और कछुआ को रोड से बाहर निकाल देता है। उसे अपने घर पर ले जाता है, पट्टी बांध देता है और उसे आग से गर्म कर देता है। फिर उसे पानी में छोड़ देता है और कछुआ समुद्र में चला जाता है। तभी कुछ समय बाद खूब बारिश होती है और बाढ़ आ जाती है। रैबिट एक बोतल को पकड़ कर रो रहा था। तभी कछुआ की माँ उसे बचा लेती है और उसे अपने पीठ पर बैठा कर बाहर निकाल देती है। तब कछुआ का बच्चा उस रैबिट को पहचान जाता है और दोनों खुश हो जाते हैं।